सत श्री अकाल दोस्तों, स्वागत है तुहाडा साडे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल SK जॉब्स ज्ञान विच। ते दोस्तों इस वीडियो 'च आपां गल करन वाले हां अधीन सेवावां चोण बोर्ड पंजाब वालों क्लर्क लीगल दे रिजल्ट जारी कर दिते गए ने। तो दोस्तों इहदा जिहड़ा तुहाडा टाइपिंग टैसट सीगा 28 जुलाई नूं होया था ते अज जिहड़े आ ओह इहदे रिजल्ट जारी कर दिते गए हैं। तो दोस्तों अगे आपां तुहानूं वीडियो 'च दस्सांगे कि इहदा जिहड़ा रिजल्ट है ओह तुसीं किद्दां चैक कर सकते हो। तो इहदे 'च किहड़े-किहड़े कैंडीडेट क्वालीफाई किए गए ने, किहड़े-किहड़े कैंडीडेट ने क्वालीफाई नहीं किया है। तो दोस्तों वीडियो नूं एंड तक जरूर देखियो। तो दोस्तों जे तुसीं साडी वीडियो नूं पहली बार देख रहे हो तो साडे चैनल SK जॉब्स ज्ञान नूं सबसक्राइब करो तो नाल ही बैल दे आइकन नूं भी दबाओ ताकि अगे भी आने वाली सारियां वैकेंसियां दीयां डिटेलां दे बारे तुहानूं पता लगता रहे। तो दोस्तों ये जिहड़ी है ये अधीन सेवावां चोण बोर्ड पंजाब दी ऑफिशियल वैबसाइट है जिथे तुहानूं तुहाडा रिजल्ट का लिंक दिता गया है। तो दोस्तों इसका लिंक तुहानूं डिस्क्रिप्शन च मिल जाएगा, उत्थों तुसीं इहनूं डायरैक्ट इस पेज ते ओपन हो सकते हो। तो दोस्तों ये जिहड़ी है ये अज दी अपडेट है जिहदे तुहानूं कहा गया है कि पब्लिक नोटिस रिगार्डिंग रिजल्ट ऑफ इंग्लिश एंड पंजाबी टाइप टेस्ट हेल्ड ऑन 28/7/2021 फॉर द पोस्ट ऑफ क्लर्क लीगल एडवरटाइजमेंट नंबर 3/2021। तो दोस्तों तुसीं जिद्दां ही ये लिंक ते क्लिक करोगे इत्थों तुहाडी जिहड़ी है वो एक PDF डाउनलोड होकर ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों इस तो बाद जिहड़ा है इत्थे तुहाडा रिजल्ट जारी किया गया है। तो दोस्तों इहदे तुसीं अपना रोल नंबर, नेम, फादर नेम, डेट ऑफ बर्थ ते रिजल्ट अपना चैक कर सकते हैं। जिहड़े जिन्हां दे नाम दे अगे नोट क्वालीफाई लिखा है वो इहदे वास्ते क्वालीफाई नहीं किए हैं, तो जिन्हां दे नाम दे अगे क्वालीफाइड लिखा हुआ है वो जिहड़ा है ये टैसट विच क्वालीफाई होए ने। तो दोस्तों ये जिहड़े हैं कई कैंडीडेट अपसेंट सीगे उन्हां दे भी ये नाम दिते गए हैं, तां तुसीं इत्थों जिहड़ा है वो चैक कर सकते हो। तो दोस्तों ये रिगार्डिंग जे कोई तुहाडी क्वारी है तो तुसीं वीडियो के कमेंट सैक्शन विच कमेंट करके सानूं इहदे बारे पूछ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद जय भारत।